बलांगीर खपराखोल पुलिस को बड़ सफलता 118 बोतल कप सिरप जबत 5 गिरफ। आज खपराखोल बड़ गुर्जीभट्टा निकट ब्रिज रे कप सिरप चोराचालाण होता खबर पाई खपराखोल पुलिस चढ़ाऊ करथिला। 161 बोतल कप सिरप सहित नगद 1400 टंका 4टी मोबाइल फोन और 2टी पल्सर बाइक को जबत करा जायछि। 4 जण अभियुक्तों को गिरफ करा जायथिबा बेले जणे फेरार हो जायछि। गिरफ अभियुक्त माने हेले कमलाकांत कमारी, जगन्नाथ सबर, ध्रुवा मेहर और धवलेश्वर साहू। मास्टरमाइंड तुर्केलार त्रिनाथ राणा घटनास्थल फेरार हो जायछि। गतकाली सकाळे खपराखोल पाचेर गाँवर अनिल नियालंक ठारू 17 बोतल कप सिरप और किछि निशा बटिका जबत करने सहित कोर्ट चालाण करा जायथिला। एक स्पेशल टीम फॉर्म कराला आईएसी तत्वावधान रे गोटे चढ़ऊ कराला। चढ़ऊ कला परे अनिल नियाल नामक गोटे युवक को गिरफ कलु। तांकठू एस्कप सिरप एवं किछि टैबलेट जोटा कि निशा पाई व्यवहार करा जाए जप्ती कराला। परवर्ती समय अपराह्न पुणी 4 जण व्यक्ति को कप सिरप पोजेस करुथुआ एवं बिक्री करुथुआर अभियोग रे धरा हैला।